Okay, let's go. मैक्स सर, बच्चों का क्वेश्चन है कि टाइपिंग स्पीड बढ़ाई कैसे जाए। इसके बारे में कुछ गाइड कीजिए बच्चों को। अरे सर, ये तो बहुत आसान चीज़ है। आइए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे हम लोग टाइपिंग को बढ़ा सकते हैं, टाइपिंग स्पीड को जो है ना इंक्रीज कर सकते हैं। इधर आइए, मैं आपको तरीका बताता हूँ। आपको लिखना है, सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, अ क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्स ओवर अ लेजी डॉग। बस इतना आपको टाइप करना है और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप इसको टाइप करिए। और जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप टाइप करेंगे ना, उतनी स्पीड आपकी बढ़ती चली जाएगी, क्योंकि इसमें ए से लेकर के जेड तक के सभी कैरेक्टर इंक्लूड होते हैं। एक बार ट्राई करके देखिए और कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ी है या नहीं बढ़ी है।